Let's continue with our topic, factorization. Exercise 5C. We had completed till question number 12. Let's continue with question number 13. In this exercise, we are dealing with the formula a square minus b square is a minus b, a plus. This is the formula we are dealing with. Okay. So yes, copy the questions. So I've told you we have to make sure that the question has two brackets and both the brackets have square on it. So if your question is in such a form, like I've told you, the question is in this form, a first bracket square minus second bracket square. So what we do? We will add the contents of both the brackets and we will subtract the contents of both the brackets. This is what the formula says. Okay. Bracket ke andar jo bhi hoga, bracket ke andar jo bhi hoga, it will get added and it will get subtracted. Okay. The square sign will go away. So now here, this 4a square can be written as 2a the whole square. Okay. Minus. This 4b square plus 4bc plus c square. Can anyone tell me what can I write in the place of this? Yes, Manya. So 2b plus c the whole square. 2b plus c the whole square. Very good. 2b plus c the whole square. So see, if you for others, if you observe carefully here, see. This is a formula. This is a formula in the form of a square plus 2ab plus b square. ये इस form में दिया हुआ formula है. अगर आप ध्यान से देखो, see there is a square term, there is a 4bc. 4bc मतलब ये 2ab वाला term है, ठीक है? And then there is another square. So ये एक formula बन जाता है, ठीक है? Now how to identify ये कौन सा formula है? How will you identify that? कि ये formula है किसका? So I'll explain you. Once again, see. आपको देखना है, you have to identify कि square वाले terms कौन से हैं. So this is a square term and this is a square term. ठीक है? अब ये term किसका square है? This 4b square is a square of which term? कौन से term का square है 4b square? It is a square of 2b. Okay? Then c square, ये किसका square है? C का. And 4bc, 4bc ये आपका 2ab वाला term है. What is the sign with this term? The sign with this term is the plus sign. So, आप इनके बीच में plus sign डालो और इसको कर दो whole square. ठीक है? देखो, 2bc ये मैंने जो टेक्निक आपको बताई है, ये कैसे derive हुई है? See, जैसे आपका अगर ये formula है, तो ये जो formula मिलता है, वो किसका formula है? A यहाँ से मैं लूँगा b and sign क्या है plus. So this is a plus b the whole square formula. Okay. For example, if you have a square minus 2ab plus b square, ये किसका formula है? तो वो कैसे पता लगा सकते हैं? ये first term किसका square है? A का. Last term किसका square है? B. और यहाँ पे 2ab के साथ sign कौन सी है? Minus. So this is a minus b the whole square. Okay, now in further, a few more sums will come where we will apply this technique to make the whole square formula. Okay, so remember this. Square वाला term identify करो दोनों, ठीक है? और जो उनके बीच में sign आने वाली है, वो sign आप यहाँ से लाओ, 2ab वाले terms में से. Okay, so easily you can find that the given equation term is the square of which following bracket. Okay. Now this is Now I have two brackets ready. Okay, ye hai first bracket ka square aur ye hai second bracket ka square. So what does the formula says? Add both the brackets, subtract both the brackets.
तो ऐड करना है मतलब 2a plus 2b plus c एंड सब्ट्रैक्ट करना है मतलब 2a minus, जब आप माइनस करते हो तो सेकंड ब्रैकेट के सेकंड टर्म्स की साइन चेंज होती है, सो यू हैव टू पुट अ ब्रैकेट. जो सेकंड टर्म होता है इसकी साइन चेंज हो सकती है बिकॉज ऑफ दिस माइनस साइन, तो इसलिए मैंने यहाँ पे एक ब्रैकेट डाला. ठीक है, अगर सिंगल टर्म होता है यहाँ पे जैसे सिर्फ 2b होता तो ब्रैकेट डालने की जरूरत नहीं है सिंगल टर्म के लिए, बट अगर टू टर्म्स थ्री टर्म्स फोर टर्म्स कुछ होते हैं तो यू हैव टू पुट ब्रैकेट बिकॉज दिस माइनस साइन हियर, दिस माइनस साइन हियर विल चेंज द साइंस ऑफ दीज नंबर्स. ठीक है, तो जस्ट नेक्स्ट स्टेप विल बी योर आंसर. फर्स्ट टर्म विल फर्स्ट ब्रैकेट में कोई चेंज नहीं होगा, सेकेंड ब्रैकेट में यू गिव दिस माइनस साइन टू बोथ द टर्म्स, सो माइनस टू बी माइनस सी. ओके, सो दिस इज माय आंसर. सर, सर 4BC का गया. सी, आप मुझे एक बात बताओ, अगर आपके पास ये फॉर्मूला है, ठीक है, ये किसका फॉर्मूला है? a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर, a प्लस b द होल स्क्वायर, a प्लस b द होल स्क्वायर. मैं आपको सवाल पूछ सकता हूँ, 2b 2ab कहाँ गया? नहीं, 2ab इज द पार्ट ऑफ द फॉर्मूला, जब ये ब्रैकेट एक्सपांड होता है तो ऑटोमेटिक 2ab आ जाता है. वैसे ही ये जो 2bc okay. 2b plus c the whole square है, जब इसको expand करोगे तो automatic 4bc आ जाएगा. Thank you, sir. See, in this case, there is a question here. Can we take the minus sign common? Minus sign common आप कब लेते हो? जब सारे terms में minus sign होती है. जैसे यहाँ पे सेकंड ब्रैकेट में फर्स्ट टर्म में माइनस साइन नहीं है, सिर्फ सेकंड और थर्ड टर्म में माइनस साइन है, तो कॉमन नहीं लेना है, जरूरत नहीं है कॉमन लेने की कोई. अगर तीनों टर्म में तो यहाँ पे भी माइनस साइन होती तो यू वुड हैव टेकन द माइनस साइन कॉमन. नेक्स्ट, नाउ यू आर ये जो फर्स्ट टू टर्म्स है ये ऑलरेडी बनाया हुआ ही है हमारे लिए. ये किसका स्क्वायर है? दिस इज द स्क्वायर ऑफ 2a द होल स्क्वायर माइनस, ये क्या है? ये 7b द होल स्क्वायर है. ठीक है, और इसको एज इट इज रखो अलग से. नाउ 2a द होल स्क्वायर माइनस 7b द होल स्क्वायर मींस this is the first bracket square minus second bracket square. तो इसमें क्या करेंगे? This is a plus b मतलब first bracket plus second bracket into first bracket minus second bracket. a square minus b square क्या बन जाता है? a plus b a minus b. okay, plus ये आगे जो term है उसको as it is copy करो. now this is one term and this is another term. If you observe carefully, this bracket is same. These two are same. अगर ये दोनों सेम है तो आई कैन टेक दिस कॉमन. ये 2a minus 7b कॉमन ले लिया मैंने. ठीक है, देखो ये एक टर्म है, मैं इसको हाईलाइट करता हूँ अच्छे से. दिस इज वन टर्म एंड दिस इज अनदर टर्म. तो फर्स्ट टर्म में से जो है मैंने इस ब्रैकेट को कॉमन ले लिया. ठीक है, तो अभी क्या बच गया फर्स्ट टर्म में? फर्स्ट टर्म में बच गया 2a plus 7b. ठीक है, और सेकेंड टर्म में से दिस इज द सेकेंड टर्म. ठीक है, इसमें से मैंने ये ब्रैकेट कॉमन ले लिया. विच ब्रैकेट आई हैव टेकन कॉमन? दिस ब्रैकेट. ठीक है, तो यहाँ पे तो कुछ नहीं बचा. कुछ नहीं बचता है मतलब 1 बचता है. ठीक है, सो क्या बच गया यहाँ पे? वाइल राइटिंग द आंसर यू विल राइट प्लस 1. ये प्लस साइन कहाँ से आई? यहाँ से. दिस इज द प्लस साइन.
प्लस के पहले में ये टर्म बचा था, प्लस के बाद वन बचा है, ठीक है. सो आई हैव रिटन 2a प्लस 7b प्लस 1. There is again a question that sir ये one कैसे आया. तो remember one thing, जब आप किसी bracket, समझो अगर ये एक bracket है, ठीक है, इस पूरे bracket को आपने common ले लिया, ठीक है, पूरे bracket को जब common ले लेते हैं तो पीछे one बच जाता है, because it is assumed that ये जो bracket था यहाँ पे हमारे पास, it is assumed that इस bracket के साथ there is always a one. किसी ब्रैकेट के साथ अगर कोई नंबर नहीं है, कोई टर्म नहीं है, तो इट इज अज्यूम दैट द नंबर अलोंग विद द ब्रैकेट इज वन. सो व्हेन यू टेक दिस ब्रैकेट कॉमन, पीछे वन रह जाएगा. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15. Now this question is also same as the 14th question. Same है ये 14th question जैसा ही है, बस खाली थोड़े जो terms दिए हुए थे उनको place अलग तरीके से किया है. 14th question में क्या था, that these two square terms were placed next to each other. But यहाँ पे एक starting में दिया है और एक end में दिया है to confuse you, okay? But we know how we will do. We will first write them next to each other to make the question easy. I've written the square terms next to each other, okay, and then we will take common here. Common means first isko main ye jo square hai isko main aise likhunga, 3a the whole square minus this becomes 8b the whole square. See, there is one mistake students commonly make. There is one mistake students commonly make. I've seen this many times. Like अब जैसे ये term है उनके पास, ठीक है, तो वो इसको क्या लिखते हैं पता है? Yes, is my voice better now? Hello. Yes. Okay. So I was saying that is one common mistake which students make. क्या कॉमन मिस्टेक, जब भी उनके पास ऐसा क्वेश्चन आता है, ऐसा टर्म आता है, तो दे राइट इट एज 3a माइनस 8b द होल स्क्वायर, होल स्क्वायर लिख देते हैं, ठीक है, जो बिल्कुल गलत है, जो बिल्कुल गलत है. क्यों गलत है? होल स्क्वायर कब लिखते हो? होल स्क्वायर आप तब लिखोगे जब आपके पास जो आपका जो टर्म है वो इस फॉर्म में है, ए स्क्वायर प्लस 2ab प्लस b स्क्वायर, या ए स्क्वायर माइनस 2ab प्लस b स्क्वायर. अगर ऐसे तीन टर्म्स होते हैं तो उसको कंडेंस करके तो उसका फॉर्मूला बनता है a माइनस b और a प्लस b द होल स्क्वायर. होल स्क्वायर, होल स्क्वायर समझते ना क्या होता है, कि पूरे ब्रैकेट है और उसके ऊपर स्क्वायर डाला है, ठीक है. सिर्फ दो टर्म से कभी होल स्क्वायर नहीं बन सकता, ठीक है. अगर दो टर्म ही है आपके पास और जिसके बीच में माइनस साइन है, तो आप इससे सिर्फ यही वाला फॉर्मूला बना सकते हो, ठीक है. यू कैन नॉट मेक द होल स्क्वायर. होल स्क्वायर होने के लिए आपके पास 2ab वाला टर्म जो बीच में होता है, दिस टर्म शुड ऑल्सो बी देयर. ओके, मैं आपको बार बार बताते रहूंगा जब हम सम करेंगे तब, ठीक है, बट यू ऑल्सो स्टे अलर्ट. सो हियर आई हैव रिटन दिस
ओके प्लस यहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है, दिस इज जस्ट अ सेपरेट ब्रैकेट, तो इसको मैं वन कॉमन लेके ब्रैकेट में लिख देता हूँ. सर 2ab वाला टर्म आजू बाजू में होगा तो भी चलेगा ना, बीच में होना जरूरी है? नहीं नहीं जरूरी नहीं है, पास में भी होगा तो भी चलेगा. आप उसको लिखते वक्त जैसे अगर समझो आपको ऐसे दिया है कुछ क्वेश्चन, x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस 3 प्लस 2xy, तो आपको पता है कि ये x स्क्वायर y स्क्वायर और 2xy मिलके फॉर्मूला बनेगा, तो आप नेक्स्ट स्टेप में इन तीनों को साथ में लिख दो ऐसे और फिर उसका फॉर्मूला बना दो. ठीक है, सो योर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का फॉर्मूला अप्लाई होगा, दैट इज ए प्लस बी ए माइनस बी, ओके, प्लस वन इन द ब्रैकेट थ्री ए माइनस एट बी. ओके नाउ दिस इज माय वन टर्म एंड दिस इज द सेकंड टर्म. ठीक है, सी पर्पजली मैंने यहाँ पे वन लिखा, यहाँ पे मैंने वन लिखा, कोई नंबर नहीं था इसलिए मैंने वन लिखा, बिकॉज मुझे पता है कि व्हेन आई विल टेक द ब्रैकेट कॉमन, दीज टू ब्रैकेट कॉमन, तो पीछे वन बचना चाहिए यहाँ पे कि हमेशा, नहीं तो सम गलत हो. सो नाउ दीज टू ब्रैकेट्स आर सेम, सो आई विल टेक दैट ब्रैकेट कॉमन. ये ब्रैकेट गया तो क्या बच गया यहाँ पे, यहाँ पे बच गया 3a प्लस 8b और यहाँ पे क्या बच गया प्लस 1. ये जो मैं कैंसिल कर रहा हूँ, वैसे आप मत कैंसिल करना, मैं सिर्फ आपको एक्सप्लेन करने के लिए कर रहा हूँ ये, ठीक है, दिस कैंसिलेशन आर नॉट रिक्वायर्ड. Now here if you see, carefully observe the first three terms. Is this making a formula? Oh, sir, there is a good question here. There is a question that, sir, can I factorize this? Yes, you can factorize this. अगर आपको नहीं पता है कि ये किसका formula है, तो ठीक है, आप factorize भी कर सकते हो. Factorize करना मतलब middle term को split करना. Yes, आप वो भी कर सकते हो. Very well, you can do that. ठीक है, but मैंने आपको एक तरीका बताया है जानने का कि formula है या नहीं है. ठीक है, तो क्या तरीका बताया मैंने? ये आपका first square का term है. ठीक है, okay. ये आपका सेकेंड, ये हो गया आपका 2ab वाला टर्म. ठीक है, और ये भी एक स्क्वायर है, दिस इज आल्सो 3 स्क्वायर. ठीक है, तो ये आपका प्रॉपर फॉर्मूला बन ही गया है, ये तीनों आपका प्रॉपर फॉर्मूला बन गया है. अब ये किसका फॉर्मूला है ये आप कैसे बताओगे? तो पहले फर्स्ट टर्म ये किसका स्क्वायर है, दिस इज द स्क्वायर ऑफ 2a. लास्ट वाला टर्म किसका स्क्वायर है, ये है स्क्वायर 3 का. ठीक है, सिर्फ इसकी बात चल रही है, सिर्फ इन तीन टर्म की बात चल रही है. ओके, और जो साइन होती है इनके बीच में आएगी, वो साइन कहाँ से आती है? वो साइन आती है इस मिडल टर्म से, 2ab वाले टर्म से. तो 2ab वाला जो टर्म है उसकी साइन क्या है? माइनस. तो यहाँ पे भी आएगी माइनस द होल स्क्वायर. If there is any query in your mind, you can just raise your hand. Okay? Don't worry at all. I'll clear it out.
तो सी आई एक्सप्लेन यू. लेट्स से इफ यू हैव अ क्वेश्चन लाइक दिस, तो आप इसे ओपन कैसे करते हो? यू ओपन इट विद द फॉर्मूला a माइनस टू द होल स्क्वायर. ओके, तो इसको ओपन करके देखते हैं. ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी, ऐसे ओपन करते हो आप, करेक्ट? सो दिस विल बिकम 4a स्क्वायर प्लस 9 माइनस 2 2 जा 4, 4 3 जा 12, 12a. मतलब ये आ गया आपके पास. यही हमारे पास क्वेश्चन में था, ये टर्म. तो इस टर्म के बदले आई कैन इजीली राइट दिस. That is what I'm trying to explain you. कि अगर आपके पास ये वाला टर्म है, if you have this term in the question, you can replace it by this. Because ये टर्म आया कैसे है? ये टर्म कैसे आया है? इसी टर्म को स्क्वायर करके, ठीक है? तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में मेरे पास यहाँ पे ये टर्म था, ठीक है? I replaced it with this. 2a minus 3 the whole square. Let's say for example, if you have 25, so you can write 25 as pi square. In the same way, you can write this term as 2a minus 3 the whole square. जब 2a minus 3 the whole square को expand करोगे तो आपको यही मिलेगा. Yes, Manya. Yes, any doubt, Manya? So, 4a square and 49b square are squares of 2a and 7. Why didn't you use the formula? Okay, yes. Good question. I'll tell you that also. Just I'll complete the sum and I'll explain you that. Khush, आप मुझे पूछ रहे हो कि सर 12a वाला टर्म कहाँ गया? 12a वाला टर्म चले जाता है क्योंकि ये तीनों का मिल के ये फॉर्मूला बनता है. जैसे a square plus 2ab plus b square is nothing but a प्लस बी द होल स्क्वायर, ठीक है? तो यहाँ पे ये 2ab वाला टर्म कहाँ गया? वो चला गया, वो फॉर्मूला के अंदर है. ओके, बिकॉज मैंने इसको होल स्क्वायर बना दिया है तो उसको लिखने की जरूरत नहीं होती. माइनस हियर देयर इज 49b स्क्वायर, सो दिस इज 2a माइनस 3 द होल स्क्वायर माइनस 49b स्क्वायर कैन बी रिटन एज 7b द होल स्क्वायर. It can be written as 7b the whole square. Now I have the first bracket square minus the second bracket square. Ye first bracket hai aur ye second bracket hai. So what does my formula say? Add both the brackets. Subtract both the brackets. Add both the brackets. Subtract both the brackets. Copy this sum. Now there was a question here. There was a question that previous sum ke jaise maine is 4a square or minus 49b square ko saath mein leke jaise previous sum mein kiya tha waisa formula kyu nahi kiya? Previous sum mein maine kya kiya tha? Maine kiya tha 2a the whole square minus 7b the whole square. Aisa kiya tha, correct? Minus 12. A, this is a plus 9. Okay, see, अगर मैं इस सब में ऐसा करता, okay, अगर मैं ऐसा करता तो मेरा next step क्या बनता है यहाँ पे? Next step would be 2a plus 7b, 2a minus 7b. Okay,
हियर मे बी आई विल टेक थ्री कॉमन, सो मुझे मिलेगा 4a+3. अब क्या इन दोनों में और यहाँ पे कोई ब्रैकेट कॉमन है? इज देयर एनी ब्रैकेट कॉमन हियर? कोई ब्रैकेट कॉमन नहीं आ रहा है, ठीक है, तो इसीलिए ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे नहीं चलता, ठीक है. अब देयर वुड बी अ क्वेश्चन इन योर माइंड कि हमें कैसे पता चलेगा कि ये आएगा या नहीं आएगा. तो आपको कैसे पता चलेगा? आपको सिंपल देख के पता चल जाएगा क्वेश्चन में. कैसे? जैसे अगर आपके सामने ये क्वेश्चन आया, ठीक है, तो आपको ऐसा लगा कि क्या मैं इन दोनों का स्क्वायर इसमें ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दूं इसमें, तो आप एक बार दिमाग में सोचो, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ 2a एंड दिस इज द स्क्वायर ऑफ 2a एंड दिस इज द स्क्वायर ऑफ 7b, ठीक है. क्या ये 2a और 7b टर्म इधर है क्या? अगर ये 2a और 7b टर्म इधर है तो यस दिस विल वर्क, अगर ये इधर नहीं है तो इट विल नॉट वर्क, ठीक है. जैसे ये प्रीवियस क्वेश्चन ये था आपका, दिस वॉज योर प्रीवियस क्वेश्चन, क्योंकि उससे मैं कंपेयर करके बताता हूँ. दिस वॉज योर प्रीवियस क्वेश्चन, ठीक है. अब ये 9a स्क्वायर है, ये किसका स्क्वायर है? 3a का. 64b स्क्वायर, ये किसका स्क्वायर है? 8b का. आपने देखा 3a और 8b इधर भी है, इधर भी है, तो कॉमन आएगा 100%, ठीक है. इस तरह से आपको आइडेंटिफाई करना है. ओके, दिस विल कम विद प्रैक्टिस. Seventeenth sum is also a bit tricky. Here, see carefully. आप अगर यहाँ पे इन टर्म्स को देखो, this is x square, this is y square, okay, and ये 4x. 4xy है, I guess, yes, it is 4xy, just a second. 4xy, okay, मतलब ये जो तीनों टर्म्स है, ये जो तीनों टर्म्स है, ये एक फॉर्मूला बनाएगा, ठीक है. लेकिन फॉर्मूला बनाने के लिए ये जो स्क्वायर वाला टर्म है ये हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए. मतलब सीधा फॉर्मूला क्या होता है? ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी होता है या प्लस टू ए बी होता है, ठीक है. बट स्क्वायर टर्म्स आर ऑलवेज पॉजिटिव बिकॉज वो स्क्वायर टर्म्स है, दे हैव टू बी पॉजिटिव, ठीक है. बट यहाँ पे नेगेटिव दिख रहा है तो पहले उसको करेक्शन करना पड़ेगा. उसमें करेक्शन यानी आई हैव टू डू सम स्टेप जिससे वो पॉजिटिव होगा. तो मैं कैसे करूंगा वो स्टेप? सी, ये प्लस जेड स्क्वायर है ना, यहाँ पे जेड स्क्वायर तो अलग ही टर्म है, तो इसको मैं स्टार्टिंग में लिखता हूँ प्लस जेड स्क्वायर, ठीक है. देन आई विल जस्ट रीअरेंज दिस, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस 4xy माइनस 4y स्क्वायर, ओके. मैंने इसको रीअरेंज किया. नाउ दिस इज इन द फॉर्म ए स्क्वायर 2ab प्लस बी स्क्वायर, ठीक है. इस फॉर्म में ये आया है, ठीक है. लेकिन अभी भी जो साइंस है यहाँ पे स्क्वायर वाले टर्म्स के साथ, इट शुड बी पॉजिटिव. तो मुझे क्या करना पड़ेगा? मैं इनकी साइंस को पॉजिटिव कैसे बना सकता हूँ? ये माइनस एक्स स्क्वायर है और ये माइनस 4y स्क्वायर है, ये पॉजिटिव कब बन सकते हैं? Can anyone tell me? So take minus common. Yes, very good. So what I will do here is I will take the minus sign common. Correct, Jenna. So x square, सबकी साइन चेंज हो जाएगी यहाँ पे. माइनस 4xy प्लस 4y स्क्वायर, वी टुक द माइनस साइन कॉमन, ठीक है. ये z किसका? z स्क्वायर है, z का स्क्वायर, ठीक है. अब यस, सम अदर स्टूडेंट नाउ टेल मी, ये किसका फॉर्मूला बन गया यहाँ पे अभी अंदर? ये किसका फॉर्मूला बन गया? Yes, Darsh. So x minus y the whole square. X minus y the whole square. Did you say x minus y?
सर टू वाई टू वाई यस निवान x माइनस टू वाई करेक्ट ईशा कोश करेक्ट ये x माइनस टू वाई द होल स्क्वायर का फॉर्मूला है ठीक है कैसे पता चल रहा है फर्स्ट टर्म है x का स्क्वायर सेकेंड टर्म है टू वाई का स्क्वायर और साइन आएगी ये बीच वाले टर्म से फोर एक्स वाई की साइन क्या है माइनस तो वो माइनस साइन यहाँ पे लिखते नाउ द क्वेश्चन इज रेडी फर्स्ट ब्रैकेट स्क्वायर माइनस सेकेंड ब्रैकेट स्क्वायर ओके सो दिस इज प्लस एक्स माइनस टू वाई जेड माइनस जब भी माइनस करते हैं तो वी हैव टू पुट अ ब्रैकेट सो जेड प्लस एक्स माइनस टू वाई जेड माइनस एक्स प्लस टू वाई दिस विल बी द फाइनल आंसर राजवी द साइन चेंज्ड बिकॉज वी हैव टेकन यहाँ पे जो माइनस साइन था ना इसको हमने कॉमन लिया यहाँ पे ये ब्रैकेट बना दिया ये ब्रैकेट बनाने की वजह से इन तीनों टर्म्स का साइन चेंज हो गया नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है सीधा दिख रहा है यहाँ पे यू कैन सिंपली सी ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी ओके एंड यर माइनस सी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर माइनस टू सी बी स्ट्रेट दे आर मेकिंग फॉर्मूला सो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी लिखता हूँ पहले ठीक है देन माइनस सी स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर माइनस टू सी बी ओके तो ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी क्या होता है ए प्लस बी द होल स्क्वायर हियर यू विल हैव टू टेक द माइनस साइन कॉमन फर्स्ट ठीक है सो माइनस साइन कॉमन लेंगे तो इनकी साइन चेंज हो जाएगी एंड दे विल बिकम पॉजिटिव एंड देन इन द प्लेस सी स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू सी डी यू विल हैव सी प्लस डी द होल स्क्वायर ओके सो नाउ इट इज इन द फॉर्म ऑफ फर्स्ट ब्रैकेट स्क्वायर माइनस सेकेंड ब्रैकेट स्क्वायर सो दैट इज ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी ए प्लस बी माइनस सी प्लस डी ब्रैकेट ओपन कर देना साइन विल चेंज सॉरी द स्क्वायर इज नॉट देयर कॉपी द सम
नेक्स्ट टर्म all of you make sure you are making proper notes because this will help you for revision. It will also help you while you solve it as homework, so you won't need to watch the videos again to understand the topic. If you have copied everything properly, if you get stuck in somewhere while doing the homework, you can refer it here. Now here also there are two formulas in making. I'll have to identify the terms. Like which are the two formulas here? Okay. Yes, Vansh. Yes, sir. Tell me which are the like terms here. Ka main formula bana sakun. Sir, 4x square. Okay. Then 9a square. Okay. Then 12ax. 12ax. Okay. Very good. And okay. Okay, Vansh. Yes, Kev. Sir, the 2x plus 3a, the whole square. 2x plus 3a the whole square. ये तीनों को मिलके ठीक है मैं पहले एक बार इनको रुको यार just wait for a minute ठीक है और बाकी टर्म को भी मैं सिर्फ लिख देता हूँ वैसे ठीक है तो you are saying this is 2x 2x कहाँ से मिला आपको यहाँ से ठीक है 3a आपको इधर से मिला और आपने साइन कैसे चूज की बीच में प्लस होगी सॉरी सर माइनस माइनस होना चाहिए बिकॉज देर इज माइनस 12ax ओके सो 12x 2x minus 3a the whole square. Okay, Kev. Yes, Shere Manu. Yes, sir. Tell me what will be the formula here? What should be the step here? A square minus 2ab plus b square. Yes, but what should I do here? This is y square minus z square minus 2yz. So what should be done here? First, I should take the minus sign common. Y, sir. Then which formula will this be? Only 45,000. Which formula will this be? What will be the formula? We have done this in the previous sum also. Are you solving or not, Shrivan? I am. Show me your work. Sure, y plus z the whole square. Y plus z the whole square. Y plus z the whole square. Okay. So now you have two brackets. First and second. So which formula will come here now again? A square minus B square. So first bracket plus second bracket. Then first bracket minus second bracket. So minus second bracket करते हो तब एक sign आ जाएगी वापस. Bracket आ जाएगा. क्योंकि this minus sign will change the sign of these two terms.
Now, this sum here is a little different. Okay, not so easy. I mean, you will have to star mark this sum because thoda sa yaad rakhna padega isme step kya hai. Okay, so what is different about this sum? First, I will open these brackets. A square will get multiplied by b square minus 1 and minus 1 will multiply by b square minus 1. This is how you open the brackets. First term ko pure bracket se multiply karte and then second term ko full bracket se multiply karte. Okay. And then plus ye 4ab as it is likh diya. Okay, now open the bracket. So this will become a square b square, or a square into minus 1 is a square minus b square minus 1 into minus 1 plus 1. Okay, plus 4ab. Now, can anyone tell me what could be the next step here? Yes, Yansh. Sir, there is a formula. A square minus b. A square minus b square plus 4ab. We will take minus as common. See, a square plus b square minus 4ab. 4ab wala formula nahi hai. 4ab kab aata hai? Jab ya to b ke saath 2 hai ya to a ke saath 2 hai. To wo square hoke 4 banta hai. But yahan pe 2 hai hi nahi. A square aur b square hai. तो फिर ये 4ab वाला टर्म कैसे आ पाएगा? I'll help you. See क्या होगा यहाँ पे? You have to just think once थोड़ा सा कि ये a square है, ये b square है. तो a square और b square के साथ जो टर्म आता है, that should be 2ab. Okay? बट यहाँ पे दिया हुआ है 4ab. तो हमें क्या करना है? हमें इस 4ab को लिखना है स्प्लिट करके 2ab प्लस 2ab. 2ab प्लस 2ab. 2ab प्लस 2ab 4ab होता है. ठीक है, इसको स्प्लिट करना है. इसको स्प्लिट करने से एक और फायदा होगा. सी, ये a स्क्वायर, ये b स्क्वायर और ये 2ab, ये एक फॉर्मूला बनेंगे. ठीक है, और जो बाकी तीन टर्म्स है, द अदर थ्री टर्म्स, दैट इज a स्क्वायर b स्क्वायर प्लस 1 एंड प्लस 2ab, दिस विल ऑल्सो मेक अ फॉर्मूला. These three terms will also make a formula. Okay, so मैं क्या करूंगा, पहले इस टर्म्स को लिख देता हूं, then ये next वाले टर्म्स को भी लिख देते हैं, like this. Now, see, इस ये जो टर्म है यहाँ पे, इसमें माइनस ए स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर है. मैंने आपको बताया है कि द स्क्वायर टर्म शुड नेवर बी नेगेटिव, द स्क्वायर टर्म इज ऑलवेज पॉजिटिव. तो उसको पॉजिटिव करने के लिए आई हैव टू टेक कॉमन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी. ओके, अब ये किसका फॉर्मूला है? ये जो मैंने यहाँ पे मार्क किया है, दिस इज द फॉर्मूला ऑफ विच टर्म? ये भी एक फॉर्मूला है. This is also a formula, but a formula of which term? Can anyone tell me? थोड़ा सोच के, जिस टेक्निक से मैंने बताया था कि आप कैसे फॉर्मूला बना सकते हो किसी भी टर्म को, that technique you have to use here. Yes, Manya. So ab plus one the whole square. Correct, correct. See, the way I had explained you, मैंने क्या बताया था? ये 2ab वाला टर्म है. ठीक है, ये एक पहला स्क्वायर वाला टर्म, ये दूसरा स्क्वायर वाला टर्म. तो पहले टर्म में मुझे स्क्वायर में क्या दिख रहा है? मुझे दिख रहा है कि ए बी, ए का भी और बी का भी स्क्वायर है. मतलब दिस इज ए बी स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर है ये. वन किसका स्क्वायर होता है? वन वन का ही स्क्वायर होता है. ठीक है,
और जो इनके बीच में साइन आती है वो साइन आती है 2ab टर्म से, 2ab टर्म. ओके, 2ab का टर्म क्या है, यहाँ पे साइन क्या है, प्लस, तो यहाँ पे भी आएगी प्लस साइन और इसे लिखेंगे होल स्क्वायर. तो दिस इज ab प्लस 1 द होल स्क्वायर माइनस, ये k तो सिंपल है, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर माइनस 2ab. Now this is in the form of a square minus b square. So first bracket and second bracket. First bracket plus second bracket. First bracket minus second bracket. मैंने फिर ये bracket को open कर दिया यहाँ पे. This will be your final answer. It's not written properly. I'll just write it properly here. Copy it neatly, each and every step. Now the last few sums of this exercise now are not so easy sums. Okay, a little tricky. मतलब जहाँ जहाँ पे you will need to remember the steps. मतलब these are not those type of sums where you can just do it directly without knowing the explanation. Okay, some of you may be, but most of the time you will need to know the explanation. You will need to revise before the test also to know these type of sums. ओके सो ये लास्ट फ्यू सम्स है, बी केयरफुल विद दिस सम्स. ठीक है, विल गो स्लोली, आई विल मेक श्योर यू अंडरस्टैंड एवरीथिंग. ठीक है, नाउ क्वेश्चन नंबर 24, इट इज एक्स फोर प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 1. यस दर्श, एनी डाउट? The hand is raised, any doubt? So we can split x raised to 4. No, that won't help actually. See, yahan pe the problem is, I cannot apply any formula here. Kyunki every formula, yes, Janam, yeah, Janam, any answer? Hello, sir. Yes. So we can take x square bracket square. हाँ, I mean yes, चलो you can take that x square bracket square. ठीक है, उसके बाद में क्या करूँ? Plus x plus 1 bracket square. नहीं नहीं, x plus one bracket square नहीं ले सकते, that is wrong.
क्यों? क्योंकि x plus 1 bracket square क्या होता है? a square plus b square plus 2ab. ये 2x कहाँ है हमारे पास? ये नहीं हो सकता. 2ab वाला टर्म होना चाहिए ना, जब ये ब्रैकेट अगर होल ब्रैकेट स्क्वायर बनाना है तो. Yes, sir. I'll tell you. See, others also, pay attention. See, अब यहाँ पे 2ab, 2x वाला टर्म ही नहीं है, ठीक है? 2ab वाला टर्म ही नहीं है. So what to do here? What we will do here is, we will, ये जो x square दिख रहा है बीच में, this x square, we will split this x square. Okay? और कोई तरीके से नहीं होगा, यहाँ पे x कॉमन भी नहीं ले सकते क्योंकि तीनों टर्म्स में x नहीं है. तो आई थिंक विल हेल्प हियर, ठीक है? तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, व्हाट यू हैव टू डू इज आई विल स्प्लिट दिस x स्क्वायर. ओके, कैसे स्प्लिट करते हैं? जैसे फॉर एग्जांपल अगर मेरे पास 1 है तो आई कैन राइट 1 एज 2 माइनस 1 भी 1 ही होता है, करेक्ट? बट मैं इसको से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ 1 इज नथिंग बट 2 माइनस 1. इन द सेम मैनर, ठीक है, मैं क्या करूंगा, इस x square को I will write it as 2x square minus x square plus 1. Tell me, what is 2x square minus x square? टू एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर इज एक्स स्क्वायर, करेक्ट? टू एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर मतलब वन एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है? तो दो में से एक गया तो एक एक्स स्क्वायर बच गया, वन एक्स स्क्वायर बचा, ठीक है? इन द सेम मैनर यहाँ पे एक एक्स स्क्वायर है ना, तो मैंने इसको इस फॉर्म में लिखा दैट इट इज टू एक्स स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है? याद रखो, जैसे कि टू एक्स माइनस एक्स क्या होता है, वन एक्स, वैसे, ठीक है? सो मैंने क्या किया यहाँ पे, व्हाट आई हैव डन इज x square को मैंने लिखा 2x square minus x square. Meaning change नहीं हुआ है sum का, value is still same. फिर इनको subtract करेंगे तो x square ही मिलेगा, ठीक है? But इससे मेरा बहुत फायदा होगा. कैसे फायदा होगा? See, ये जो term है यहाँ पे, ये term और ये one, ये तीनों मिलके एक formula बन जाएगा. जो तीनों टर्म्स है ना यहाँ पे जिनको मैंने साथ में लिख दिया है, नाउ दिस विल बिकम अ फॉर्मूला. ये एक अच्छा फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है? कैसे बनेगा फॉर्मूला? ये फर्स्ट, ये किसका स्क्वायर है? दिस इज द स्क्वायर ऑफ एक्स स्क्वायर. देखो ये एक्स स्क्वायर का स्क्वायर है, ठीक है? लास्ट टर्म जो वन है वो किसका स्क्वायर है? वन का स्क्वायर है. और बीच में है टू ए बी टर्म, इसकी साइन क्या है? प्लस. तो यहाँ पे भी आया प्लस. तो दिस इज एक्स स्क्वायर प्लस वन the whole square. Yes. So we can't take x square common. You can take x square common only from the first two terms. तो उससे कुछ फायदा नहीं होगा. जैसे अगर समझो आपने first two terms में से x square common ले लिया, तो आपको कुछ ऐसा आएगा plus one. फिर इसके बाद आप अटक जाओगे सब में. Okay sir. मतलब कुछ हो नहीं पाएगा आगे सामने. तो इसीलिए ये करके फायदा नहीं है. सी, यहाँ पे मैंने क्या किया, देखो हम इसको रिवर्स करके भी देखते हैं. समझो कि मेरे पास ऐसा क्वेश्चन है, एक्स स्क्वायर प्लस वन द होल स्क्वायर. उसको अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो क्या मिलेगा? फर्स्ट टर्म का स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, ठीक है? तो फर्स्ट टर्म का स्क्वायर होता है एक्स फोर, ये होगा टू एक्स स्क्वायर और ये होगा वन. ये सेम है आपके पास यहाँ पे, मतलब यू कैन रिप्लेस दिस विद दिस जो हमने किया है माइनस. ये किसका स्क्वायर है? दिस इज द स्क्वायर ऑफ एक्स. नाउ दिस इज द फर्स्ट ब्रैकेट एंड दिस इज द सेकंड ब्रैकेट. सो व्हाट यू डू, सिंपली एड बोथ द ब्रैकेट्स एंड सबट्रैक्ट बोथ द ब्रैकेट्स. That's the final answer. Yes, Darsh. Hello, sir. Yes. Hello. Yes. Sir, in the previous sums, you told that while taking a square of any number, we can't take, it should not be in minus.
why did you get mute? Yes. Hello. I think you got disconnected, Darsh. No problem. This will be my final answer. Darsh, can you just unmute yourself and ask it out? Because yes, here. Which step are you having doubt in, or the first step only? No, sir. Why did we replace that 1 and minus x square? 1 and minus x square. Which step are you talking about? Third step. This one. No, sir. Below that. Below that. Okay. So, what did we replace here? This one. See. Understand. See, wait. You are asking me, see, this ye jo step hai, main isko wapas likhta hu yahan pe. Isko main x raised to 4 hi rakhta hu. Plus 2 square plus 1 minus x square. Correct. Ab ye teeno term milke ek formula ban raha hai. कैसा फॉर्मूला बन रहा है? कौन सा फॉर्मूला बन रहा है कि ये किसका स्क्वायर है? दिस इज द स्क्वायर ऑफ x स्क्वायर. देन ये 1 जो है वो किसका स्क्वायर है? 1 का ही स्क्वायर है. ठीक है, और ये है आपका जो बीच में 2ab वाला टर्म होता है ना फॉर्मूला में, दिस इज दैट टर्म. ठीक है, और साइन क्या है इसकी? प्लस. बीच में प्लस आ गया, होल स्क्वायर माइनस ये एज इट इज नीचे आ गया. इसको मैंने ऐसे ब्रैकेट बना दिया सो दैट मेरे पास दो ब्रैकेट्स आ जाएंगे. ठीक है, थोड़ा कंफ्यूजन यहाँ पे इसलिए हुआ होगा आपको कि आपको लगा होगा ये वाला स्क्वायर का टर्म है. ओके, बट दिस इज द 2ab, दिस इज द 2ab टर्म. ये क्योंकि यहाँ पे 2 आ गया ना, तुम ये समझ गया टू, दिस कैन नॉट बी द 2ab टर्म, ये तो 1 है, 2 है ही नहीं यहाँ पे. तो 2 या 4 होता है ना तो भी अंडरस्टैंड दैट इट इज द मिडिल टर्म, 2ab टर्म. Okay. Now, in the question number 22. I hope everyone has copied this. I'll give you a minute. Now see, in the question number 22, ये जो first bracket है, इसको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है. क्यों? क्योंकि ये already whole square है. See, हमारा purpose क्या होता है? कि bring a bracket whole square, फिर दूसरा bracket लाओ whole square, और बीच में minus sign होती है. तो हम formula apply करते हैं a square minus b square का. ठीक है? अब ये already बनाया bracket है यहाँ पे. इसके अंदर देखने की जरूरत ही नहीं, होल स्क्वायर. ये होल स्क्वायर नहीं है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं? दिस कैन बी रिटन एज
This is 2ab the whole square. A little lengthy sum. Correct? So now this is first bracket, the whole square minus second bracket, the whole square. First bracket square minus second bracket square. Okay. So add both the brackets. First bracket plus second bracket, add kar diya, and subtract both the brackets. Add both the brackets, subtract both the brackets. ठीक है. Any doubt to anyone in this step? I'll explain again. ये जो first step था ना, इसमें ये जो अंदर का terms है, ये एक whole square है, ये bracket ready है. Second में इसको bracket के form में लिखना है. तो मैंने 4 is a square of 2, a square is a square of a, and 2ab is a square of, sorry, b is a square of b. तो ये 2ab the whole square हुआ, और ये a plus b square plus b square minus 4c square the whole square. मतलब bracket के अंदर ये है, यहाँ पे bracket के अंदर ये. तो इन दोनों टर्म्स को मैंने एक बार ऐड किया और एक बार सबट्रैक्ट किया. बोथ टर्म्स आर एडेड एंड बोथ टर्म्स आर सबट्रैक्टेड. ठीक है. नाउ वंस आई गेट दिस, ठीक है, नाउ लुक इनसाइड द ब्रैकेट केयरफुली. लुक इनसाइड द ब्रैकेट. क्या कुछ फॉर्मूला बन रहा है अंदर? कोई फॉर्मूला बनते हुए दिख रहा है आपको अंदर यहाँ पे? Inside the bracket. Yes, Kev. Sir, a plus b square और दूसरे में a minus b square. Correct. कौन से terms को लिया आपने? First a square plus b square, last plus 2ab. Correct. और यहाँ पे a square plus b square minus 2ab. Minus 2. Correct. So यहाँ पे first में आप देख रहे हो क्या बन रहा है? ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी. तो इसका फॉर्मूला बनेगा ए प्लस बी द होल स्क्वायर. ठीक है, तो इन तीनों का ये फॉर्मूला बन गया. ठीक है, अब क्या मैं 4c स्क्वायर को भी स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकता हूँ? 4c स्क्वायर कैन बी रिटन एज 2c द होल स्क्वायर. करेक्ट. 4c स्क्वायर कैन बी रिटन एज 2c द होल स्क्वायर. सेकेंड ब्रैकेट में ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर माइनस टू ए बी. दिस इज ए माइनस बी द होल स्क्वायर. ओके, माइनस फोर सी स्क्वायर क्या होता है? टू सी द होल स्क्वायर. अब अगेन आई कैन यूज द फॉर्मूला. अगेन आई कैन यूज द फॉर्मूला. विच फॉर्मूला? फर्स्ट ब्रैकेट स्क्वायर माइनस सेकेंड ब्रैकेट स्क्वायर. यहाँ पे एक बार और एक बार यहाँ पे भी, सेकेंड वाले टर्म में भी फर्स्ट ब्रैकेट स्क्वायर माइनस सेकेंड ब्रैकेट स्क्वायर. ठीक है, तो वन बाय वन पहले मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ. सो फर्स्ट ब्रैकेट प्लस सेकेंड ब्रैकेट, फर्स्ट ब्रैकेट माइनस सेकेंड ब्रैकेट. देन इस सेकेंड टर्म के लिए फर्स्ट ब्रैकेट प्लस सेकेंड ब्रैकेट, फर्स्ट ब्रैकेट माइनस सेकेंड ब्रैकेट. चार ब्रैकेट्स, इस फोर ब्रैकेट्स इज योर आंसर. So in the third step, the a plus b square and minus 2c square, so the it is full bracket, right? Mm-hmm. The a plus b and 2c one. Yes.
So we can't take that both of their squares as like one full bracket square. Achha, so you mean that if you have like this a square minus b square, can't we write it as like this? Yes, sir. This is wrong. You cannot write it like this because both things are different. A minus b the whole square is what? It is a square plus b square minus 2ab. क्या ये और ये सेम है? नहीं. ये क्या है? A square minus b square होता है a plus b a minus b. दोनों एकदम अलग है. ठीक है. The 23rd question is also of the same type as 22nd. Same question hai, khali thode se numbers ko change kiya hai. Yes, those who have started solving can complete it and check your answer behind the textbook. So first bracket is already ready, so I won't change it. Keep it as it, because your whole square already mila hua hai. Ab isko bhi main whole square ke form mein likhta hu. So this is 4xy the whole square. 4xy the whole square. So this is the first bracket the whole square, second bracket the whole square. So what you will do, add both the brackets. Subtract both the brackets. ये first bracket के contents है जिसको मैंने green से highlight किया, ये second bracket के contents है. इन दोनों को एक बार ऐड किया, दोनों को एक बार सबट्रैक्ट किया. ठीक है, सी पर्पस समझो कि हमें ब्रैकेट होल स्क्वायर लेके आना है. ठीक है, बीच में माइनस साइन होती है हमेशा. वेरी गुड, यस, वेरी गुड ईशा. सो अभी यहाँ पे फॉर्मूला बनेगा एक्स स्क्वायर प्लस फोर वाई स्क्वायर प्लस फोर एक्स वाई. ये तीनों का मिलके फॉर्मूला बनेगा एक्स प्लस टू वाई the whole square. The formula will be x plus 2y the whole square minus 9z square ko main kya likh sakta hu, 3z the whole square. x square plus 4y square plus 4xy, in tino ko milke ye formula ban gaya and the final answer, final term, that is minus 9z square over here, 3z the whole square. Same thing will go here also, x square plus 4y square minus 4xy. This will become x minus 2y the whole square and 9z square will be 3z the whole square. Then again, first bracket square, again that same concept. First bracket, second bracket, first bracket, second bracket. So add both the brackets, subtract both the brackets. Yahan pe bhi add both the brackets,
Next sum. Now, this is simple, a small sum. 24, 25 are two small sums. Okay. Two more sums we are going to do today. A plus B the whole square minus A square plus B square. Now see, A plus B the whole square, keep it as it is. Okay. Here, take the minus sign common. Minus sign common. So ye ban jayega a square. The second sign will change and it will become minus b square. Now, what is a square minus b square? We know the formula. It is a plus b, a minus b. So from this term and from this term, can I take anything common here? Yes. So A plus B can be taken. Correct. So I can take A plus B common here. Okay. First term mein there is A plus B square. Matlab two terms hai A plus B. Theek hai, to main ek ko common le leta hu. क्या बचेगा यहाँ पे? एक a plus b बच जाएगा फर्स्ट टर्म में, then there is a minus sign, और सेकंड टर्म में क्या बच गया? a plus b गया, तो क्या बचा? a minus b बच गया ना, ठीक है, so a plus b bracket open this minus a plus b, this is your final, no wait, there is simplification possible here. A minus A क्या होता है? A minus A zero हो जाएगा, ठीक है? B plus B, what is B plus B? B plus B is 2B, ठीक है? अब ये छोटा टर्म है, तो इसको आपको पहले लिखना है. And single term में हमें bracket डालने की जरूरत नहीं होती. We always put brackets to two or more terms. जब two or more terms होते हैं, only then we put brackets. So we will not multiply the brackets. No, you have to, answer should be in brackets form. That is factorization. Copy the last question. Now in this sum,
is some simply see first part mein a square minus b square hai. So write this as a plus b a minus b. ठीक है बाकी सेकेंड ब्रैकेट को एड एज इट इज रहने दो. नाउ इन दिस फर्स्ट टर्म एंड द सेकेंड टर्म यू कैन टेक द ब्रैकेट एज ए प्लस बी कॉमन. दोनों टर्म्स में ए प्लस बी कॉमन आ सकता है ना. सेम ही है थोड़ा सा खाली इंटरचेंज किया है ये टर्म और ये टर्म में. सो ए प्लस बी विल कम कॉमन. ओके फर्स्ट में क्या बच गया ए प्लस बी कॉमन जाने के बाद ए माइनस बी. Then there is a minus sign. And second term में क्या बच गया second term में बच गया a plus b. एक a plus b बच गया ना because यहाँ पे square था square. So एक a plus b को common ले लिया है but one a plus b still remaining. Now just simplify this. So a minus a cancel होगा. Minus b is minus 2b. So write it like this. Minus 2b. Bracket a plus b. Okay. That is it for today. We won't rush with the sums. We are left with 5 sums. We'll complete them in the next class and then start with the next exercise. Okay. You have